الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والسلام على سيد الأنبياء وأشرف المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء हर किस्म दी हमदो सना अल्लाह अहकमुल हाकिमीन दी पाक जात वास्ते है जो के अकेला ही तमाम जहाना दा खालिक भी है मालिक भी है राजिक भी है इन अल्लाह अला कुल्ली शैन कदीर इन अल्लाह अलीमुन बिदाति सुदूर यखलुकु मा यशा يَهَبُ لِمَن يَشَاءُ إِنَاثًا وَيَهَبُ لِمَن يَشَاءُ الذُّكُورَ أَمَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَأَنزَلَ لَكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً جَسِيًّا بِشُمَار صِفَات دا اکیلا ہی مالک ہے اللہ دی مختصر جی حمد و ثنا تو بعد ان گنت لا تعداد بے شمار لکھاں کروڑوں درود و سلام امام الانبیاء امام کائنات امام اعظم سید الاولین والآخرین سید الحرمین والثقلین پاک پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات گرامی اوپر کہ جنہ دی بدولت دین اسلام اج دنیا دے کونے کونے اندر پھیلیا ہوئے سامعین عزیز وقار میں تساں احباب دے سامنے قرآن مجید فرقان حمید دے تیسویں پارے وچوں چند آیات مبینات تساں احباب دے سامنے پڑھ چکیا تلاوت کر چکیا میں اینا آیتاں دی روشنی دے اندر اور ترجمے دے اندر انشاءاللہ تساں احباب دے سامنے آج دے خطبے جمعت المبارک اندر فکر آخرت دے حوالے دے نال
قیامت دیاں حول ناکیاں دے متعلق اور ایک دن مر کے اس دنیا تو چلے جانا ہے اینا چیزاں دے تساں احباب دے سامنے مختصر جے وقت دے اندر زیادہ تو زیادہ دلائل بیان کرن دی کوشش کرنی ہے تو سامعین محترم جیسا کہ ہر انسان نو اس بات دا علم ہے کہ جیڑا بندہ اس دنیا تے آ رہا ہے انہیں ایک نہ ایک دن واپس چلے جانا یعنی قیامت تے جدوں آنی ہے ادوں آنی ہے اس بندے واسطے ادوں ہی قیامت ہے جدوں انہیں دنیا تو چلے جانا جدوں پتہ جو ہے کہ ایک نہ ایک دن اساں اے دنیا چھڈ کے اپنے رب دے کول چلے جانا ہے جدوں سانو اس بات دا علم ہے کہ اساں اس دنیا دے اندر نہیں رہنا بلکہ اللہ دے کول چلے جانا ہے تے پھر مینوں بھی چاہیے دے تینوں بھی چاہیے دے کہ میں بھی اپنی آخرت دی تیاری کراں تو بھی اپنی آخرت دی تیاری کریں میں بھی اپنی آخرت دی فکر کراں تو بھی اپنی آخرت دی فکر کریں میں بھی دنیا دے اندر جڑے سانس لے رہا ہاں اینا ساواں نوں اللہ دی طرفوں مہلت سمجھا تو تم بھی اینا ساواں نوں اللہ پاک دی طرفوں مہلت سمجھے پھر قیامت دا دیہاڑا ہونا ہے اے دنیا دے وچ جو کچھ تینوں نظر آندا ہے اے ایک نہ ایک دن ختم ہو جانا ہے ملیا میٹ ہو جانا ہے رہنا ہے تے صرف اور صرف تیرے رب دا نام باقی رہنا ہے باقی دنیا دی ہر چیز نے بولو کی ہو جانا ہے فنا ہو جانا ہے کسے نے بھی اس دنیا دے اندر نہیں رہنا آؤ میں آخرت دی فکر دے حوالے دے نال قیامت دیاں ہولناکیاں دے حوالے دے نال انسان دا دنیا تو چلے جالے حوالے دے نال آج دے خطبے جمعت المبارک اندر جو کو معروضات پیش کراں میری اللہ دے حضور دعا ہے اللہ دے سب تو پہلا منو عمل کرنے دی توفیق عطا فرمائے پھر تیانو آمین کہہ دیو صاحب حبیب کبریا جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دے سینے پاک تے نازلون والا اللہ دا قرآن فرمایا کل من علیہا فان ویبقا وجہ ربکا ذل جلال والاکرام فرمایا کل من علیہا فان اللہ فرماندے نے او میرے او بندیو اے میرا وعدہ اے جیڑا بندہ بھی اس دنیا دے اندر آیا اے کنا ایک دن اونے اس دنیا تو چلے جانا ہے چاہے کوئی چھوٹا اے اونے بھی دنیا تو چلے جانا ہے چاہے کوئی بڑا اے اونے دنیا تو چلے جانا ہے چاہے کوئی امیر اے اونے بھی چلے جانا ہے چاہے کوئی غریب اے اونے بھی دنیا تو چلے جانا ہے دنیا دے اندر کسے واسطے بقا کوئی نہیں بقا کے دے واسطے فرمایا کل من علیہا فان ویبقا وجہ ربکا ذل جلال والاکرام بقا دی ذات صرف اور صرف اللہ تعالیٰ دی ہے اللہ تو علاوہ جڑا بھی کوئی اس دنیا دے اندر آیا انہیں اس دنیا تو چلے جانے کسے نے اس دنیا دے اندر نہیں رہنا تے اس واسطے پاک پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں نو بھی فکران دے گئے دے تے نو بھی فکران دے گئے اللہ دے قرآن دے کور مقام سنان دا جامعہ دے فکر آخرتی توجہ دلان دا جامعہ اللہ دے قرآن دا دوسرا مقام ہے فرمایا یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ
दा दावा करने वालों डर जाओ, अल्लाह को डर जाओ। वल तंजुर नफ्सु मा कद्दमत लिगद, हर बंदा अपनी आखरत दी फिक्र करे, अपने कल दे दिन दी फिक्र करे कि मेरे नाल कल नु की बनना है। ए दुनिया दी यार दी जिंदगी, इस दुनिया दी यार दी जिंदगी दे अंदर अपना दिल नहीं लगाना। फरमाया वा मल हयात तो दुनिया इल्ला मता उल गुरूर, ए दुनिया दी जिंदगी, इस दुनिया दे अंदर दिल नहीं लगाना। दिल लगाना ही ते अल्लाह दे नेक कम्मा दे अंदर जड़े अल्लाह ने दसे होए ने, ओना कम्मा दे अंदर अपना दिल लगाने, आखरत दी फिकर दे अंदर अपना दिल लगाना ही। ए दुनिया दे अंदर तेन जो कुछ नजर आंदा एक ना एक दिन खत्म हो जाना है। अल्लाह फरमांदे ने इज़ा ज़ुलज़िला तिल अर्ज़ु ज़िलज़ालहा व अख़रजा तिल अर्ज़ु अस्कालहा व क़ालल इंसानु मालहा। अल्लाह फरमाते ने एक दिन ऐसा आना है कयामत दा ज़लज़ला आ जाना है। कयामत दा ज़लज़ला आंदी तेरे जमीन ने अपना आप सारा कुछ उगल देना है। जो कुछ जमीन दे अंदर जमीन ने निकाल के बाहर रख देना है। वकाल इंसान दिन तो खंदे तो अखबार बे अन्ना रब का अवहाल यौ मई दिया सुदुर कल क्यामत दा दिहाड़ा होएगा। इंसान ने जो जो अमाल कीते होणगे एदे अमाल इहदियां अखां दे अंज सामने होणगे। वा मैया अमल मिसकाल ज़र्रतिन खैरियरा, जिन्ने दुनिया दे अंदर नेक कम कीते होणगे ओ नेक कम्मां दा अच्छा बदला लवेगा, जन्नत दे अंदर चला जाएगा। ते जिन्ने दुनिया दे अंदर बुराइयां कीतियां होणगियां बुरे कम कीते होणगे उस बंदे वास्ते बदबख्ती दा वक्त शुरू हो जाने। अल्लाह दे कुरान दा मैं कोर मुकाम सुनावा, फरमाया अलकारिया तुम अलकारिया ओ मा अदरा कमलकारिया यौम यकूनु नासु कल फराशिल मबसू। अल्लाह दे बंदियां केड़ियां गलत फहमियां दे अंदर मुबतला है, कि ना भुलेखियां दे अंदर बैठा है। ए जिंदगी चंद दिना दी जिंदगी ने खत्म हो जानी, मलियां मेट हो जानी, कयामत आ जानी, रब दे सामने पेज होना है। ओ नौजवाना अगर तेरी रात नाइट क्लबा दे अंदर गुजरती है तेरी जिंदगी फिर भी गुजर जानी है। ओ नौजवाना अगर तू सारी रात गाने सुनना है फिर भी तेरी जिंदगी एक ना एक दिन मुक जानी है, खत्म हो जानी है। और नौजवान अगर तू शराबा पीना है फिर भी एक ना एक दिन तेरी जिंदगी मुक जानी है, खत्म हो जानी है। और नौजवान अगर तू जिना करना है फिर भी एक ना एक दिन तेरी जिंदगी मुक जानी है। लेकिन नौजवाना मेरा तेरे वास्ते दावत फिकर एक तेरे वास्ते पैगाम है। अज अल्लाह ने तेनों जवानियां तां कीतियां ने शराबा पीन वास्ते अता नहीं कीतियां, अज अल्लाह ने तेनों जवानियां तां कीतियां ने गाने सुनन वास्ते अता नहीं कीतियां, अज अल्लाह ने तेनों जवानियां दितियां ने झूठ ते मकर ते पगराड़ ते बदकारी ते बदयामती करन वास्ते जवानियां तां नहीं कीतियां। ए जवानियां तेरे कोल अल्लाह ताला दी तरफों अमानत ने, ए जवानियां अल्लाह ताला ने तेरे कोल इक ना इक दिन वापस ले लैणियां ने। एक ना एक दिन ऐसा दिन आना है तेरी ये जवानी खत्म हो जानी है, तेरे तंदुरुस्त जिस्म मुक जाना है, फिर कल क्या मर्दा दिहाड़ा आना है।
जो तू मुजरमा दी लिस्ट के अंदर खड़ा होएगा ओथे तेरा कोई काम नहीं आन लाएगा, ओथे तेरा कोई अपना काम नहीं आन लाएगा। आज दुनिया दे अंदर जिन्ना दे पीछे लोग दा फिरना है, आज दुनिया दे अंदर कोई गलत काम करे पुलिस पकड़ के ले जाए, तेरा मामा छड़ान आ जांदे, तेरा चाचा छड़ान आ जांदे, तेरा वालद छड़ान आ जांदे। लेकिन नौजवाना इस तालब इलम दा पैगाम नोट कर लें, अज दे खुतबे जुमतुल मुबारक अंदर इस जिंदगी नू अपना अकाउंट बना जा, गनीमत बना जा। ए जिंदगी तेनू इको वारी मिलनी है, दोबारा नहीं मिलनी। जदों कल कयामत वाले दिन, बल्कि हदीस पाक है, नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी एक हदीस, नबी करीम इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कल कयामत दा दिहाड़ा आएगा, एक बंदा जन्नत दे अंदर चला जाएगा, एक बंदा जहन्नम दे अंदर चला जाएगा। जन्नती कोलो सवाल किया जाएगा, जन्नतिया दसना जन्नत कैसी है? आखेगा अल्लाह जी, मैं दुनिया दे अंदर जड़ियां तकलीफां बर्दाश्त कीतियां ने, दुख बर्दाश्त कीते ने, ऐ अल्लाह जन्नत वड़न दी देर, मैं ओ सारियां तकलीफां परेशानियां भुल गया वा। तेरी जन्नत इतनी प्यारी बनी, इतनी खूबसूरत बनी है। इसे तरह एक जहन्नमी बंदा जहन्नम दे अंदर चला जाएगा, ओदे कोलों सवाल किया जाएगा, जहन्नमिया कैसा है? ओ जहन्नमी आखेगा, मैं दुनिया दे अंदर सारी जिंदगी अयाशिया दे अंदर गुजारी है, मैं दुनिया दे अंदर सारी जिंदगी एसी दे कमरिया दे अंदर रहा वा, मैं सारी जिंदगी एसी दे ऑफिस दे अंदर रहा वा, मैं सारी जिंदगी हीटर वाले कमरे दे अंदर बैंदा रहा वा, मैं सारी जिंदगी अयाशिया कीतिया ने, मैं दुनिया दे अंदर जिना कीते ने, बदकारियां कीतिया ने, मैं दुनिया दे अंदर शराबां पीतिया ने, मैं दुनिया दे अंदर अयाशी दा कोई काम नहीं छड़िया, लेकिन अज मैं जहन्नम दे अंदर आ गया वा, मैनू सारियां अयाशियां भुल गईयां ने, जहन्नम दा अज़ाब, जहन्नम दा अज़ाब मेरे कोलो बर्दाश्त नहीं हो रहा। मेरिया वीरां मेरिया नौजवान, अज दे खुतबे जुमतुल मुबारक अंदर मेरा तेनू पैगाम ही फरमाया, या अय्युहल इंसान मा गर्रका बे रब्बिकल करीम अल्लज़ी खलक़का फ़सव्वाका फ़अदलक फ़ी अय्यि सूरतिम मा शा कल्ला बल तो कज़बून बिदील। फरमाया नौजवान, तेनू पैदा किया मैं, तेनू तंदरुस्तियां ताईया मैं, तेनू जिसामत ताई मैं, लेकिन मैं तेनू दुनिया दे अंदर अपनी इबादत अस्तर भेजिया है, लेकिन तू दुनिया दे अंदर जा करके सानू भुल गया है, अपनी अयाशिया दे अंदर मस्त हो गया है, अपनी अयाशिया दे अंदर मस्त होने की वजह तो अज तेरा ठिकाना जहन्नम है, अज तेरे वास्ते जन्नत दे अंदर कोई ठिकाना कोई नहीं। आओ ना लदे कुरान दा मैं कोर मुकाम सुनांदा जावां, फरमाया एक तारा बालिन्ना सिहसाबुम वहुम फी गफलतिम मोरिजून। फरमाया लोगों वास्ते कयामत दा वेला करीब आ गए, लेकिन अफसोस की बात है लोगों वास्ते लोग अपनी गफलत के अंदर मुबतला ने, जड़ा चोरियां कर रहे अपनी चोरियां के अंदर मुबतला है, जड़ा जिना कर अपने जिना के अंदर मुबतला है, जड़ा बदकारियां के अंदर मुबतला है, अपनी बदकारियां के अंदर मुबतला है। अल्लाह बार बार कुरान अंदर अपने बंदियां नूं इहो दरस दे रहे, यही सबक दे रहे। ओ मेरे ओ बंदे,
दुनिया दे अंदर जाके दिल नहीं लगाना, ए दुनिया दिल लगाम दी जगह कोई नहीं, दिल लगा नहीं ते आखरत वाले पासे दिल लगा, रब दे कम्मा दे अंदर दिल लगा। अल्लाह बार बार कुरान अंदर इंसान नूं ही फिकर देंदा जा रहा है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू आमनू तक़ुल्लाह वलतंज़ुर नफ्सुम मा क़द्दमत लिग़द वत्तक़ुल्लाह। फरमाया मेरे आ बंदिया डर जा, अल्लाह कोलों डर जा। दुनिया दी जिंदगी आरज़ी जिंदगी है, जिंदगी दे अंदर अपना दिल न लगाई, दिल लगाना ही ते अपनी आखरत दी जिंदगी दे अंदर दिल लगा। अज दुनिया दे अंदर कैसे बदबख्त लोग मौजूद ने, पिछले दिनों दे अंदर ना कोरोना का एक रोला जिहा चलिया सी, पता है ना सारे नूं कोरोना कोरोना हर बंदे परेशान हो बैठे। हबीबे किबरिया जनाबे मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी ते गदी सुनांदा जावा, ए पिछले दिनां दे अंदर मुल्के पाकिस्तान दे अंदर और पूरी दुनिया दे अंदर कोरोना जैसी बीमारी दा नाम आ गया, हर बंदे नूं ए पता लग गया, महसूस हो गया कयामत आने वाली है, हर बंदे ने मर जाना, हर दूजे बंदे नूं फिक्र लगी हुई है, कोई डरदे अपना बुखार चक नहीं करवा रहा, कि मैनू करोना ना हो, कि मैनू टीम फड़ के ना लै जाए, हर बंदे ने अपने आप के अंदर कयामत महसूस की थी है। लेकिन उसके बावजूद अफसोस की बात है, असी अपने रब के करीब होंगे, असी अपने रब तो मजीद दूर होए, ये पंजा रुपया वाला मास कोरोना दिनों के अंदर साढ़े मुसलमान भरावान ने पंजा पंजा रुपये का वेचा है, इस वास्ते वेचा है कि दुनिया कठी कर लिए, लेकिन पता कोई नहीं के केड़े वेले मर जाना है। ना ना मेरे वीराना कदी ये जुलम ना करी, कदी ज़ियादतियां ना करी, कदी पुठे काम ना करी, कदी रिश्वत ना खाई, कदी दो नंबरी ना करी, कदी बेईमानी ना करी। ए पिछले दिनों की बात है, हालांकि कसाब की कियामत आई है, लेकिन उसके बावजूद भी लोगों ने अपना ईमान ठीक नहीं किया। चाहिदा ते ऐसी कि कियामत करीब आ रही है, कियामत दियां निशानियां पूरियां हो रही ने, करोना आया है, हर बंदे नूं अपनी लपेट दे अंदर लै रहा है, उहदे अंदर करोना दे दिनां दे अंदर हर बंदे नूं सजदा करना चाहिदा सी, जड़े जड़े बंदे ने सजदा करना छोड़िया उन्होंने चाहिदा सी ओह सजदा करना शुरू कर दे, अपने रब दे घर दे अंदर आ जाए। लेकिन इल्ला माशाल्लाह, लेकिन मैं अपने पैगाम नूं अगे वल वधांदा जावा, मेरी गल सुनी हज़रत दे ज़ीवकार। मेरे पैगंबर इंसानों तो सलाम दे सीने पाक दे नाज़िल होने वाला अल्लाह दा कुरान बयान कर दे, फरमाया आओ अय्युहल्लज़ीना आमनू अनफिकू मिम्मा रज़क़नाकुम व अनफिकू मिम्मा रज़क़नाकुम, किते अल्लाह दा कुरान ऐलान कर दे व अनफिकू मिम्मा रज़क़नाकुम, अपना माल दुनिया दे अंदर नेक कम्मां ते लगा दे, चंगियां कम्मां ते लगा दे, तेरी आखरत बन जाएगी। मैं कबली आईया दिया आखरत कुमुल मऊद वयकूल रब्बी लौला अखरतनी इला जलिन करीब व असदक व अकुम मिन सालिहीन। आइए अल्लाह दा कुरान एक और मुकाम सुनांदा जावा, फरमाया वलौ तरा इदिल मुजरिमूना ना कि सुरूसी मिंदा रब्बिहिम यकूलूना रब्बना सरना व समय ना फरजेना नामल सालिखा नामल सालिखा,
जो कल क्यामत वाले दिन मुजरमीन अल्लाह दे सामने अल्लाह दे दरबार दे अंदर खड़े होंगे, रोई जा रहे होंगे, गिड़गिड़ाते जा रहे होंगे और रो रो के उस मुकाम ते कोई तरला पाते होंगे। अल्लाह सानू दुनिया दे अंदर एक बारी दोबारा भेज दे, असी दुनिया दे अंदर जावांगे, सारे ने काम करांगे, असी दुनिया दे अंदर जावांगे, वालदैन दी खिदमत करांगे, नामल सालिहा अल्लाह सानू दुनिया दे अंदर भेज दे, असी शराबा नहीं पियावांगे, नामल सालिहा अल्लाह सानू दुनिया दे अंदर भेज दे, असी झूठ नहीं बोलांगे, नामल सालिहा अल्लाह सानू दुनिया दे अंदर भेज दे, हमेशा सच बोलांगे, नामल सालिहा अल्लाह सानू दुनिया दे अंदर भेज दे, अकीदा तौहीद दे घर बंद हो जावांगे, नामल सालिहा अल्लाह शिरक नू छड़ देवांगे, नामल सालिहा अल्लाह सानू दुनिया दे अंदर भेज दे, बिदात नू ते खुराफात नू छोड़ देंगे। अल्लाह फरमान के मेरे ओ बंदे ओ, मैं तैनू दुनिया दे अंदर मौका दिता है, तुसा ओदा फायदा नहीं उठाया, आज जहन्नम दा इंधन तुहाडे वास्ते तैयार है। अल्लाह दे कुरान दा बिलदा चोलदा एक और मुकाम है, कल क्यामत दा दिहाड़ा होएगा, मुजरमीन अपनी अखां दे सामने अपनी वीडियो चल दे वेंदे होणगे, उन्होंने दुनिया दे अंदर जड़े पूरे अमाल कमाए ने, इंज अखां दे सामने उन्होंने अमाल होने ने, अगर किसी ने दुनिया दे ज़्यादतियां कीतियां ने उह ज़्यादती उहदे सामने आ जाणी है, अगर किसी ने दुनिया दे अंदर जुलम कीता है उहदा जुलम उहदियां अखां दे सामने आ जाणा है। जिस बंदे ने जेड़ा भी जो भी बुरा अमल कीता होएगा ओदा अमल ओदे सामने आ जाएगा, सामने आ जान तो बाद अल्लाह फरमांदे ने अल यौमा नख्तमु अला अफवाहिहिम व तुकल्लिमुना अयदीहिम व तशहदु अरजुलुहुम बिमा कानू यक्सिबू। कल क्यामत दा दिहाड़ा होएगा, इस बंदे दे मुंह बंद कर दिता जाएगा, एदे हाथ बोलनगे, एदे पैर बोलनगे, एदे जिस्म दा एक एक अज़ा बोलेगा, ए अल्लाह दुनिया दे अंदर मैं तेरे इस बंदे दे अख्तियार दे अंदर सा, ए अल्लाह ए मेरे हाथ नूं ए बंदा नजायज कम्मां दे अंदर इस्तेमाल कीती करिया करदा सी, ए अल्लाह तू इहनूं ए पैर ताए सन, ए इहनां पैरां दे नाल गलत कदमां ते चल चल के जाया करदा सी, कल क्यामत दा दिहाड़ा होएगा, ओ मेरे वीरा जिन्हां भुलेखियां दे अंदर पिया होया ए अपने भुलेखे सारे कढ दे, आन अपने रब कोलों मुआफियां मंग ले, अपने रब दे दरबार दे अंदर आ करके खिड़खिड़ा करके अपने गुनाहों दियां मुआफियां मंग ले, तेनू अज टाइम अल्लाह पाक तेरे गुनाहों नू माफ फरमा देगा। लेकिन फिर कल क्यामत वाले दिन कोई मौका मिलना नहीं मिलना, क्यामत वाले दिन कोई मौका उथे तेरा कोई अजीज, कोई रिश्तेदार, कोई ताल्लुक वाला, कोई अजीज तेरे उथे सोने कोई काम आना नहीं आना, उथे किसी भी काम उथे काम आने नहीं, तो सोने अपने नेक अमाल काम आने नहीं। तुसी आखोगे हाफज जी दलील, आओ मैं तुहानू इहदी भी दलील अल्लाह दे कुरान चों देंदा जावां,
हबीबे किबरिया जनाबे मुहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे सीने पाक ते नाज़िल होण वाला अल्लाह दा कुरान बयान कर दे। अल्लाह फरमांदे ने युबसरूनहुम यवद्दुल मुजरिमु लौ यफ्तदी मिन अज़ाब यौमिइज़िन दिबनी व साहिबतिही व अखी व फसीलतिही लती तुवी व मन फिल अर्दि जमीअन सुम्मा युनजी। कल क्या मर्दा दिहाड़ा होना है। ए मुजरम अपने रब नू आखे गए अल्लाह मैं जन्नत दे अंदर जाना चाहना वा कोई मौका मिले। अल्लाह फरमान गया मेरे हां बंदिया ट्राइया करके वेख ले इनू दुनिया दे अंदर जिदे दे सब तो बहुता मान होया कर दे। ए अपनी मां कोल जाएगा मां कोल नेकी मंगेगा मां नेकी ना देगी आखेगा अम्मा जान दुनिया दे अंदर तुसा मैनू बड़िया मुशक्कत दे नाल पालिया है दो साल अपने जिस्म दा खून नचोड़ नचोड़ के मैनू पिलाया है। ऐ अम्मा जान दुनिया दे अंदर नौ मां तुसा मैनू अपने पेट दे अंदर रखिया है। ऐ अम्मा जान दुनिया दे अंदर जरा जिहा मैनू कंडा चुभदा सी ओ कंडा मेरे पैर च नहीं सी चुभदा सिरदा तुहाडे दिल दे अंदर चुभिया करदा सी। ऐ अम्मा जान आज मैनू नेकियां दी लोड़ पै गई है। मां आखेगी ना ना पुत्र ना नफसी नफसी आज मैनू अपनी फिकर जा किते गौर जा ए अपने अब्बा जी कोल चला जाएगा ए उस अब्बा जी कोल जाएगा जेड़ा बाप एदा दुनिया दे अंदर एदे वास्ते मुशक्कतां करदा रिहा है एदे वास्ते मेहनतां करदा रिहा है एदे वास्ते जमाने दियां तंग हवावां दा मुकाबला करदा रिहा है एदे वास्ते जमाने दियां ततियां हवावां बर्दाश्त करदा रिहा है। अज उस बाप दे कोल गया है बाप नूं जा करके आंदा अब्बा जी ने की दी लोड़ पै गई है। बाप आखेगा नफसी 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 अज मैनू अपनी फिकर जा अपना कम कर। आखेगा अब्बा जी दुनिया दे अंदर तुहाडे हुंदिया मैनू कदी तत्ती हवा नहीं सी लगी दुनिया दे अंदर मैनू कोई तकलीफ आंदी सी ओ तकलीफ नू सब तो पहला तुसी दूर कीती करिया करदे सो। ऐ अब्बा जान अज मैनू नेकियां दी लोड़ पै गई है। अब्बा जी आखणगे पुत्तर नफसी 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 इसे तरह अपनियां भैणां दे कोल जाएगा भैणां जड़ी दुनिया दे अंदर जानवार दियां ने ओह भैणां ने जड़ी दुनिया दे अंदर अपने भरावां ते मरू मरू ने अपने भरावां दियां तकलीफां वेखनियां जिन्ना भैणां नूं बर्दाश्त कोई नहीं ओना भैणां कोल जाएगा भैणां दे कोल नेकी नहीं मिलेगी। अपनी बीवी कोल जाएगा अपनी बीवी नूं जा करके आखेगा नी अल्लाह दीए बंदिए मैं दुनिया दे अंदर तेरे नाल बड़ी लंबी जिंदगी गुजारी है आज मैं मुश्किल दे अंदर फंस गया होया वां आज मैनू नेकियां दी लोड़ है। अलबत्ता बीबी भी ये जवाब दे कि नफसी नफसी अल्लाह फरमान गया मेरे आ बंदिया होर किसे कोल जाना चाहना है चला जा व मन फिल अर्दी जमीअन सुम्मा युनजी। किसे ने भी सोनिया तेनों कियामत वाले दिन एक नेकी भी नहीं हुआ ता करनी किन्ना भुलेखिया दे अंदर पिया होया है तेनों एवे मैं तंदुरुस्त वाणा जिस्म एक मिनट नहीं लगता हार्ट अटैक होने लग्या एक मिनट नहीं लगता हार्ट फेल होने लग्या तेरे तो वड्डे वड्डे जवान भी इस दुनिया दे अंदर आए ने बड़े लिखे लोग मौजूद ने कौमे आद किड्डी तंदुरुस्त तवाना कौम आई है इस दुनिया दे अंदर जे ओ न रही ते सोनिया तू केड़िया भुलेखिया दे अंदर कौमे आद एडी तंदुरुस्त तवाना कौम इस दुनिया दे अंदर रही है सोनिया जे ओ नहीं रही ते तेनू केड़ा भुलेखा लग्या पिया है
इस दुनिया के अंदर फिरौन जैसा बदमाश भी नहीं रहा जिन्हें जमीन दे उपर मादल्ला सुम्मा मादल्ला खुदा हों दा ऐलान कर छड़िया की दावा कर छड़िया की आंदा आना रब्बुकुमुल आला आना रब्बुकुमुल आला अंदर फिरौन भी आया सी अपने पलेखियां दे अंदर मुबतला सी अल्लाह पाक ने उन्नू खरक करके तैस नैस करके रिमदी दुनिया वास्ते फिरौन नू इबरत दा निशाना बना करके रख दिता है सोहणिया तू किन्ना पलेखियां दे अंदर मुबतला है अज तू अखबारा दा मुताला करके देख ले कल तक जड़ा बड़ा तंदुरुस्त आदमी है अखबार दे अंदर फोटो लग दिए फुलाना वजीर आदम ते फुलाना वजीर फुलाना बिजनेसमैन अचानक दिल का दौरा पड़ने की वजह से फोत हो गए अखबारों के अंदर इंज मिलता है कि नहीं वह बड़े बड़े काठे जवान पता भी नहीं लगता खबर आती है यार हले मैं उन्हें जोर भी ले वेख्या सी हाले नूं मैं आसर वेले वेख्या सी इह जी ओह मोटरसाइकल ते बह के जाण डिया सी सामने ओह ट्राली आई टक्कर वजी मोटरसाइकल भी थले ट्राली दे ते इह भी ट्राली दे थले ते किथे गया तंदुरुस्त जना जवान को पता लगदा नहीं पता लगदा दावते फिकर मेरा तेनू पैगाम है मेरा तेनू इस दुनिया की जिंदगी दियां हर मस्तियां दे विचों निकल करके अपने रब नूं मना ले तेरे कोल आज वक्त है टाइम है अगर जे आज भी तू रब नूं ना मना सकिया ते फिर कल क्यामत वाले दिन जो तेरा हशर होना है ओ तेरे सामने ही है आओ मैं इस मौके ते नबी पाक अली सलातो वसलाम दे सीने पाक दे नाजुल होने वाला अल्लाह दे कुरान दा एक होर मुकाम सुनांदा जावा के कल कियामत वाले दिन मुजरिमीन दी की फरियाद होनी है ए मुजरिमीन दी फरियाद बार बार इस वास्ते सुना रहा वा ताकि मैं सबक ले लां तू सबक ले ले आज असी होर फिकर कर रहे हैं जिन्ना गल्लां दी फरियाद मुजरिमीन कल कयामत वाले दिन अपीलां करंगे दरखास्तां करंगे ओ काम करन वास्ते अज मेरे कोल भी टाइम है तेरे कोल भी है एदा फायदा उठा ले आओ की फरियाद मुजरिमीन हबीबे किबरिया जनाबे मुहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे सीने पाक दे नाज़िल होने वाला अल्लाह दा कुरान बयान कर दे फरमाया मा सलककुम फी सकर कालू लम नकु मिनल وَلَمْ نَكُنْ نُطْعِمُ الْمِسْكِينَ وَكُنَّا نَخُوضُ مَعَ الْخَائِضِينَ حَتَّى أَتَانَا الْيَقِينُ कल क़यामत वाले दिन जहन्नमियों को सवाल किया जाएगा ए जहन्नमियों तुसी आज जहन्नम दे अंदर क्यों पे हो जे पैगाम नोट कर ले मा सलककुम फी सकर ए जहन्नमियो तुसी जहन्नम दे अंदर क्यों पे हो कालू लम नकु मिनल मुसल्लीन जहन्नमी आखणगे साडा पहला जुर्म ए वे असी दुनिया दे अंदर नमाज़ां नहीं सी पढ़िया करदे ओ नौजवाना मेरिया वीरा मेरिया फेरावा मेरा तेनू इस तालब इलम दाज दे खुतबे जुमतुल मुबारक दे अंदर एक जगह पील एक पैगाम ए अज तेरिया मस्जिदां दे अंदर रश कोई नहीं तेरिया मस्जिदां खाली ने ते बेआबाद ने अपनिया मस्जिदां नूं आबाद कर दुनिया के अंदर इज्जत भी कमाना चाहता है दुनिया के अंदर अल्लाह के सामने आके झुक जा
हैर दे सामने झुकना छड़ दे। आज अल्लाह दे घर दे अंदर रश कोई नहीं ते चढ़ा अल्लाह ने गैर अल्लाह दे घर दे अंदर कितना ज्यादा रश कितने फिर अफसोस दी बात। आज मैं बाजार नु वेखा ते बाजारा दे अंदर रश ही रश। आज मैं वेखा चौकों दे अंदर चुरावा दे अंदर नौजवाना दा रश ही रश लग्या पिया होए। अज अगर मैं नाइट क्लबां वल नजर पावा नाइट क्लबां दे अंदर रश ही रश पिया होए। अज अगर मैं इंटरनेट उठा करके देखा इंटरनेट दे उपर फिल्मां दे व्यूज सब तो ज्यादा इस नौजवाना दी तरफों ने। लेकिन इन नौजवाना कोल इन्ना सारिया कमां वास्ते टाइम है वे लेकिन अल्लाह दे घर दे अंदर पूरे दिन विचों दस दस मिनट पांच बारी सजदा करम दा टाइम को नहीं। ओ नौजवाना मैं बाद नौजवाना को सवाल करना ऐ नौजवाना चल ऐ ते तेरे अंदर खूबी है के तू दुनिया दे सारे चंगे काम करना है तेरे अंदर किसे किस्म दा कोई ऐब नहीं कोई तेरी जात को तंग नहीं लेकिन तू नमाज क्यों नहीं पढ़ता को जवाब देंदे हां पुजी कारोबार दे अंदर मसरूफ होया करना वा पता नहीं चलदा। ऐ नौजवाना मेरा तेरे वास्ते दर्द भरिया पैगामी कल कयामत दा दिहाड़ा होना ही जन्नतियां ने जहन्नमियां कोलो सवाल करना ही। साला का कुम फी सकर जहन्नम दे अंदर क्यों है जहन्नमी आखेगा कालू लमनक मेनल मुसल्ली। जहन्नमी है जवाब देगा जी नमाज नहीं सी पढ़िया कर दे। आओ जे गल नमाज दी आ गई है मैं दो चार काम सुनांदा जावा। मेरे पैगंबर अली सलातो वसलाम ने फरमाया भाई नल अबदी वल कुफरी दर कुसला नमाज दे अंदर ते कुफर दे अंदर नमाज दे अंदर भाई नल अबदी व भाई नल कुफरी बंदे दे कुफर दे दरमियान फर्क करन वाली चीज नमाज। यानी अल्लाह दा इस बात का फतवाला दे कुरान दे अंदर जड़ा बंदा बेनमाजी है पक्का पलीत है जड़ा बंदा बेनमाजी है पक्का मुशरक है जड़ा बंदा बेनमाजी है मैं पक्का काफर नु नहीं कहिंदा क्योंकि दे अंदर दो मुहद्दिसीन दे तलाकात ने बाद ने नु काफर आख्या है बाद ने आख्या है कोई इस गल दा इनकार कर रहा है। आओ अल्लाह दे नबी पाक अलैहि सलातो वसलाम दे कोर मुकाम सुनांदा जावां और फरमान सुनांदा जावां। आका फरमांदे ने मन तारा का सलात मुतअम्मिदन जिस बंदे ने जान बुझ के नमाज छड़ी है इस बंदे ने कुफर किया है। लिहाजा नौजवाना मेरा तेरे वास्ते दर्द भरिया पैगाम है अपनी दुनिया के अंदर रिंदिया रिंदे अपनी आखरत की फिक्र कर ले। कल कयामत वाले दिन जदों मुजरमीन अल्लाह के सामने खड़े होंगे मुजरमीन अल्लाह के सामने ही तरला मारनगे कुन्ना मल साले ऐला सानू एक बारी दुनिया दे अंदर भेज दे नमाजा नहीं सी ना पढ़िया कर दे नमाजा पढ़ा करांगे लेकिन अल्लाह फरमानगे कल्ला कोई मौका नहीं हो मिलना कयामत वाले दिन। नमाज की पाबंदी कर ले अगर अज नमाज की पाबंदी नहीं करदा कल कयामत वाले दिन दुनिया के अंदर दोबारा आंदा मौका नहीं हो मिलना। आओ ना एक दूसरे जहन्नमी का जिक्र करदा जावा वा लम नको नुत्याई मुल मिसकीन दूसरा बंदा केड़ा हैगा जड़ा जहन्नम दे अंदर होएगा। जहन्नमी आखेगा सी दुनिया दे अंदर खाना नहीं सी खिलाया कर दे मस्कीन नू खाना खिलान तो की मुराद एक ते ए ही माना है दूसरा माना है मस्कीना नाल जुलम करना मस्कीना नाल ज्यादतियां करना। अज दुनिया दे अंदर किसे गरीब ते जुलम ना करी किसे गरीब ते ज्यादती ना करी कल क्या मत वाले दिन
ओ तेरे नल क्यामत वाले दिन ज्यादा ताकतवर नहीं, ओने तेरा गिरेबान पकड़ लिया ओथे तेनू दुनिया की कोई ताकत छड़ा नहीं हो सकनी। ना ना नौजवान अपनी आखरत की फिक्र कर ले और अपनी आखरत की फिक्र दे अंदर दुनिया दे अंदर कदी किसे ते जुलम न करी, कदी किसे ते सियासी न करी, कदी किसे नु तकलीफ न दे। तीसरी वजह की है जहन्नमिया दे जहन्नम अंदर जाम दी, जहन्नमिया को सवाल किया जाएगा ए जहन्नमियो जहन्नम दे अंदर क्यों पे होए हो। जहन्नमिया को जवाब देंगे असी जहन्नम दे अंदर इस वास्ते पे होए हो, असी दुनिया दी जिंदगी नू अपना मालिक गनीमत नहीं बनाया, असी दुनिया दी जिंदगी दे अंदर इबादत नहीं कर सके, असी दुनिया दी जिंदगी दे अंदर अल्लाह नू राजी नहीं कर सके, असी दुनिया दी जिंदगी दे अंदर रब नू सजदे नहीं कर सके, असी दुनिया दे अंदर लोगों नू तंग करते रहे परेशान करते रहे, असी दुनिया दे अंदर हर बुरा काम करते रहे। अल्लाह फरमांदे ने मेरे ओ बंदे जो कल क्यामत वाले दिन ये गल कहनी जे इन्ना कुन्ना नामल साले हां एला सानू दुनिया दे अंदर भेज दे ने कमाल करांगे उदो जदो मौका ना मिलेगा ते उस मौके का अज फायदा उठा ले, अज की जिंदगी तो फायदा उठा ले। अल्लाह कुरान अंदर की इरशाद फरमांदा है फरमाया या अय्युहल्लज़ीन आमनु तक़ुल्लाहा वल्तंज़ुर नफ्सु मा क़द्दमत लिग़द वत्तक़ुल्लाहा। फरमाया नौजवाना दुनिया की जिंदगी नू गनीमत जान ले या अय्युहल्लज़ीन आमनु ए ईमान वालो खुद नु मुसलमान कहलवाने वाले इत्तकुल्लाह डर जा अल्लाह दे कोलो वल तंजुर नफ्सु मा कद्दमत लिग़द और अपनी आखरत की फिक्र कर। ए दुनिया की जिंदगी ए सदा नहीं रहनी, ए जवानी सदा नहीं रहनी, ए तंदुरुस्ती सदा नहीं रहनी, हर चीज ने एक दिन खत्म हो जाने मलिया मेट हो जाने, हर बंदे ने अपने रब के सामने कल क्यामत वाले दिन अल्लाह के सामने खड़े होने। अल्लाह फरमांदे ने कुल या इबादी अल्लज़ीना असरफू अला अनफुसिहिम ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह इन्नल्लाहा यग़फिरु ज़ुनूब जमीआ इन्नहु हुवल ग़फूरुर रहीम वा अनीबू इला रब्बिकुम दौड़दा जाला दे घर वल वा अनीबू इला रब्बिकुम अपने रब दी तरफ रुजू कर ले वा अनीबू इला रब्बिकुम खिड़खिड़ा करो अल्लाह दे सामने वा अनीबू इला रब्बिकुम अपनी पशानी नु जमीन दे उपर लगा ले वा अनीबू इला रब्बिकुम दोवें हाथ जोड़ के रब कोलो माफिया मांग ले वा अनीबू इला रब्बिकुम अगर दुनिया दे अंदर जिना दे अंदर मुबतला है वा अनीबू इला रब्बिकुम तौबा कर ले अगर दुनिया दे अंदर शराबा पीना है वा अनीबू इला रब्बिकुम आज अपने रब दे घर दे अंदर वा अनीबू इला रब्बिकुम अगर दुनिया दे अंदर यतीमा दा माल खादा है वा अनीबू इला रब्बिकुम आज रब दे घर दे अंदर मिन कबली आई आदिया कुमला
इस तो पहला के तेरे ते अदाब आए, इस तो पहला के तेनू मौत आ जाए। सुम लावा तो न जरूर अल्लाह फरमान देने मेरे बंदे मेरे को मुआफिया मांग ले मिन कबली आईया दिया को मुल आजाब इस तो पहला के मेरा अदाब तेरू पहुंच जाए। सुम लावा तो न जरूर फिर तेनू मेरे अदाब को छड़ान वाला कोई नहीं होना। आज दुनिया के अंदर तू किसी मुश्किल के अंदर फंसे परेशानी के अंदर फंसे तेरी मुश्किल तेरी परेशानी दुनिया के चंद टके सिक्के पैसा दूर कर देंदे ने। दुनिया के अंदर आज तू किसी केस के अंदर फंस जाए अच्छे तो अच्छा वकील कर ले तेरे को माल होए तेरे को दौलत होए तू अपने माल की वजह तो अपनी दौलत की वजह तो अपनी हैसियत की वजह तो अपनी ताकत की वजह तो दुनिया की उस मुश्किल अपने आप निकाल सकने लेकिन रब्बे काबा की कसम है अगर कल क्यामत वाले दिन अल्लाह की अदालत लग गई अल्लाह की रहमत तो महरूम रह गया अल्लाह की जहन्नम के अंदर तेरा जान का फैसला हो गया फिर दुनिया की कोई ताकत दुनिया की वजारत दुनिया दियां अदालत दुनिया के तालुकात दुनिया का पैसा माल दौलत बैंक बैलेंस कोई चीज तेरी उत्थे काम नहीं होनी। सुमला तुम सरून कल क्यामत वाले दिन सोने फिर उत्थे काम आने ही ते अपने अमाल काम आने नहीं किसी गलत फहमी के अंदर दुनिया की जिंदगी ना गुजारी। सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन बल्कि मैं नबी पाक की हदीस तो गल शुरू करना। नबी पाक अलैहि सलातो वस्सलाम दा फरमान है कि मैनू दुनिया की जिंदगी दे अंदर एक अख चमकन दे बराबर भी इस जिंदगी दे यकीन नहीं। इतनी आरजी जिंदगी है इस जिंदगी दे अंदर गलत फहमिया का शिकार ना होई। सोनिया जिंदगी खत्म हो जानी है। नबी पाक अलैहिस्सलाम एक दिन अपने घर के अंदर तशरीफ ले आए माँ जी आयशा तैयबा ताखिरा जाकिया मुजाकिया मुताखिरा रजी अल्लाह तआला रोई जा रही ने रोई जा रही कायनात इमाम मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते ने आयशा मां अय्यूब की किया आयशा ए आयशा तुम्हारे रोने की वजह की है। मां जी आयशा फरमाती ने जकर तु नारा मैनू दुनिया की फिक्र नहीं मैनू आखरत की फिक्र लगी हुई है कल क्यामत वाले दिन की बनेगा। सोने पैगंबर अली सलातो वसलाम का फरमान है आका अली सलातो वसलाम फरमाते ने कल क्यामत का दिहाड़ा होना है ते सारे लोगों ने मैदाने माशर के अंदर नंगिया खड़िया होना है गैर मखतून खड़िया होना है 33 साल की जवानी वाली अगे पिछे उम्र होनी है। मां जी आयशा फरमांदियां ने ऐ अल्लाह दे सोहणे नबी जी क्या ऐ चीज तबीयत दे मुखालिफ नहीं यानी कल क्यामत वाले दिन हर बंदा नंगा खड़ा होएगा। सोच पैदा कर फिक्र पैदा कर नबी पाक अली सलातो व सलाम दा जो जवाब है वो साडे वास्ते नसीहत है और सानू इबरत लेनी चाहिए दुनिया की जिंदगी तो। नबी पाक अलैहिस्सलातो वस्सलाम फरमांदे ने आयशा उदन किसे नू किसे दे जिस्म दी फिकर नहीं होनी ना ही किसे दा किसे वल ध्यान होना है
इतना हैबतनाक दिन होने के हर बंदे नूं उत्थे अपनी अपनी फिक्र लगी होनी है। इस वास्ते अज दे खुतबे जुमातुल मुबारक दा खुलासा यह है कि इस दुनिया की जिंदगी नूं अपना अकाउंट बना लै, इस दुनिया की जिंदगी नूं अपना फायदा बना लै, इस दुनिया की जिंदगी नूं कल क्यामत वाले दिन वास्ते बेहतरीन रास्ता बना लै। क्यों? हर चीज ने इस दुनिया तो मिलिया मेट हो जाना, मुक जाना, खत्म हो जाना। कुल्लु मन अलैहा फान वयबका वजहु रब्बिका ज़ुल जलाल वल इकराम, सिर्फ और सिर्फ रब दी जात ने बकाया रहना है। फिर दुनिया के अंदर ए जड़े ऊंचे ऊंचे पहाड़ नजर आंदे ने, ए रेदा रेदा हो जाने ने, ए जमीन फट जानी है, शास्त हो जानी है, जमीन दे विच्चों जो जो कुछ है बाहर आ जाना। जड़े तेनू अज बड़े सख्त सख्त पहाड़ नजर आंदे ने, ए रूही दे गालां दी तरह उड़दे आ फिरदे इन्हां ने नजर आउणा है। यानी हर चीज दुनिया के अंदर खत्म हो जानी है, रहना है सिर्फ और सिर्फ मेरे और तेरे रब का नाम बकाया रहना है। फिर हर एक ने क्यामत वाले दिन अल्लाह के सामने पेश होना है, जड़ा ते होया नेक जेदे ते अमाल होए अच्छे ओ ते चला जाएगा अल्लाह दियां जन्नतां दे अंदर, ते जड़ा बंदा गुनाहगार होएगा ओदी रुसवाई ओदी शर्मिंदगी दा टाइम उत्थों ही शुरू हो जाना है। मेरी अल्लाह दे हुजूर दुआ है, मैं अज दे खुतबे जुमातुल मुबारक अंदर जो कुछ बयान कीता है अल्लाह मेरे समेत सानू सारयां नूं इहदे ते अमल करने दी तौफीक अता फरमाए। अकूलु कौली हाज़ा, अस्तगफिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन व अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।